हैप्पीनेस कोई कॉम्प्लिकेटेड चीज नहीं है। ये बस 3 सिंपल चीजों में मिलती है। जो बीत गया उसे छोड़ देना, जो अब है उसे फील करना, और जो आने वाला है उस पर थोड़ा सा फेथ रखना। पर हम क्या करते हैं? पास्ट को पकड़ के रखते हैं, प्रेजेंट को इग्नोर करते हैं और फ्यूचर से डरते रहते हैं। जिंदगी का एक सिंपल ज्ञान है, जो चला गया वो वापस नहीं आता, और जो आज है वही असली जिंदगी है। लेटिंग गो वीकनेस नहीं होती, वो एक हीलिंग होती है। एंजॉय करना वक्त को लग्जरी नहीं, जरूरत होती है। इसलिए धीरे धीरे सीखो छोड़ना, जीना और भरोसा रखना, क्योंकि असली खुशी तब मिलती है जब तुम पास्ट से फ्री, प्रेजेंट में अलाइव और फ्यूचर से होपफुल हो जाते हो।